जब आप नाम बदल देते ना, फैजाबाद का नाम अयोध्या, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज, अब लोगों को लगता है कि उनके नाम ना बदल दें। देखिए, जो हमारी पौराणिक पहचान थी, हर व्यक्ति जानता है। कोई बोलेगा राम जन्मभूमि कहाँ है, तो लोग ये तो नहीं कहेंगे फैजाबाद में है। राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। जिले का नाम भी अयोध्या ही होना चाहिए, फैजाबाद नहीं। कुंभ कहाँ होता है, संगम कहाँ है, वो प्रयागराज में है। तो स्वाभाविक रूप से जनपद का नाम इलाहाबाद नहीं बल्कि प्रयागराज होना चाहिए, और हमने वही किया है। उसका पौराणिक पहचान दी है, कोई नाम हटाया नहीं। जो नाम पहले था और जो उसकी पहचान थी, उस पहचान को पुनर्स्थापित किया है, किसी का नाम बदला नहीं।